तो आज के वीडियो में हम एक ऐसे गुजराती गायक की बात करने जा रहे हैं जिसने इतना अच्छा गाना गाया कि वो रातों रात सुपरस्टार बन गया। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं जिगर ठाकुर की। इस छोटे से बच्चे ने तो कमाल ही कर दिया। अब हर कोई ये जानना चाहता कि ये बच्चा कहाँ का रहने वाला और क्या करता है। तो आगे के वीडियो में हम आपको जिगर ठाकुर से जुड़ी बहुत सी जानकारियों के बारे में बताएंगे। और अगर आप हमारे बायोग्राफी के उनके चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हम जिस नन्हे कलाकार की बात कर रहे हैं उनका पूरा नाम जिगर ठाकुर है और निक नेम मणिराज है। जिगर ठाकुर इस वक्त 10 साल के हैं। जिगर ठाकुर गुजरात के सूरत गांव के रहने वाले हैं। जिगर का एक छोटा भाई है जिसका नाम ऋषभ ठाकुर है और जिगर के पिताजी का नाम सौरभ सिंह ठाकुर है। जिगर की पढ़ाई की बात की जाए तो ये 4th क्लास में पढ़ते हैं। दोस्तों, जिगर ठाकुर का गाना इसलिए वायरल हो रहा है क्योंकि चांद वाला मुखड़ा और शादियों का सीजन चल रहा है, इसी के तौर पर ये गाना काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। दोस्तों, इस बच्चे ने इतना अच्छा गाना गाया है कि हर कोई इसकी आइडियो को यूज करके रील बना रहा है और वो वायरल हो रहा है। दोस्तों, जिगर ठाकुर ने एक या फिर दो एल्बम में काम नहीं किया बल्कि 15 एल्बम में काम किया और 15 एल्बम में गाना भी गाया है। जिगर ठाकुर अकेले नहीं बल्कि अपने मामा के साथ गाना गाते हैं और यह गाना काफी ज्यादा वायरल हो गया। अगर आप इस गाने को यूट्यूब पर जाकर देखेंगे तो यूट्यूब पर काफी ज्यादा यानी कि 18 मिलियन बार इस गाने को देखा जा चुका है, जो कि बहुत ज्यादा है। जिगर ठाकुर का एक यूट्यूब चैनल भी है जिसका नाम झनकार म्यूजिक गुजराती के नाम से है, जिस पर इनके 1.3 मिलियन के सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो दोस्तों, गुजरात का रहने वाला यह नन्हा सा लड़का रातों रात फेमस हो गया। इसकी आवाज इतनी अच्छी है कि गुजरात के बड़े बड़े प्रोग्रामों में भी जिगर ठाकुर को बुलाया जाता है। जिगर ठाकुर अपने आवाज से करोड़ों लोगों को दीवाना बना चुके हैं। तो दोस्तों, आपको जिगर ठाकुर का गाया हुआ गाना कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। और अगर आप हमारे बायोग्राफी की उनके चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।